तो मसूर की दाल बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की कोई मेरे हिसाब से ज़रूरत नहीं है। हालांकि आप अगर दूसरे वीडियोस भी देखेंगे तो अगर आपको बहुत ही रॉयल कोई अगर दाल बनानी है तो हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स उसमें चाहिए होंगे, बहुत सारी चीज़ें आपको बता रहे होंगे। लेकिन हम बात कर रहे हैं बिल्कुल सिंपल रेसिपी की, बहुत ही ईजी और जो फटाफट बनने वाली रेसिपी है, हम उसकी बात कर रहे हैं। तो अगर उसकी बात करेंगे तो मेरे ख्याल से आपको चाहिए होगी मसूर की दाल। एक ठीक ठाक सा एक सिंगल, अगर आप हैं एक सिंगल आदमी के लिए बना रहे हैं तो मेरे ख्याल से ये एक मोटा मोटा आधा कटोरी मैंने दाल ली है। उसके अलावा मैंने 2 टमाटर लिए हैं और एक आलू, एक प्याज और कुछ मैंने लिया है गार्लिक। और सबसे पहले जो हम करेंगे वो करेंगे कि मैं इस दाल को इस कुकर के अंदर में डाल देता हूँ। और वैसे इस दाल को सबसे पहले धोते हैं, लेकिन उसमें मैंने एक चीज़ एडिशनल करी है। वो ये करी है कि मैं इसको धोने से पहले इसके अंदर थोड़ा सा गर्म पानी मिला देता हूँ। ये मैंने बॉइल्ड वाटर इसके अंदर डाल दिया और मैं इसे थोड़ी देर के लिए ढक देता हूँ। और ये देखिए दाल भी हल्का सा गर्म पानी के अंदर में आ चुकी है। ये देखिए थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो गई है, थोड़ी सी टेंडर भी हो चुकी है। अब हम इसको अच्छी तरीके से दाल को धो लेंगे, ताकि इसके अंदर अगर कुछ भी रेत या हल्का ऐसा कुछ भी रहेगा तो वो सब गर्म पानी में निकल जाएगा। तो थोड़ी देर में इसको हम साफ़ कर लेते हैं, कम से कम 2-3 बार। पहले तो इस पानी से और उसके बाद 2-3 बार टैप वाटर से रिंस कर लेंगे, ताकि बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लीन हो जाए। तो हमने इस दाल को अच्छी तरीके से धो दिया है और अब बिल्कुल सिंपल सी चीज़ करनी है, बिल्कुल भी ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है। इसमें हम डालेंगे तकरीबन तकरीबन 1.5 कप पानी डाल दिया। उसके बाद ये मैंने आलू, टमाटर और प्याज और जो गार्लिक था उसको बहुत ज़्यादा छोटा नहीं किया है, ठीक ठाक सा साइज़ कर दिया, आप देख सकते हैं। उसको मैंने सीधा आपको इसके अंदर डाल देना है, सीधा आपको इसके अंदर डालना है। कुछ अलग से पकाने की आपको ज़रूरत नहीं है, कुछ अलग से करने की ज़रूरत नहीं है। ये मेरे पास में मस्टर्ड ऑयल है, थोड़ा सा आपको इसमें मस्टर्ड ऑयल डालना है। उसके बाद ये रहे मसाले। मसालों में आपको अंदाज़न नमक डालना है, लाल मिर्च, जो भी, अगर आप तेज़ खाते हो तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, कम खाते हैं तो कम डालें, नहीं खाते हैं तो बिल्कुल मत डालें। हल्की सी हल्दी, धनिया पाउडर, कुछ भी नहीं, सिंपल, बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल सीधा साधा काम है, बिल्कुल भी झोल झाल नहीं है, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। आप इसको हल्का सा घुमा लें। ये सारी चीज़ें आपने इसके अंदर डाल दी। अब आप इसकी लिड बंद कर दें, इसे यहाँ रख दीजिए। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये ध्यान रखने वाली बात है कि जब आप प्रेशर कुकर को गैस में चढ़ाएंगे तो इनिशियली आपको इसे हाई फ्लेम पे करना है। एक सीटी आने के बाद में आप इसे लो फ्लेम में कर दीजिए और उसके बाद में कम से कम 3 सीटी आने दीजिए। तो आपको हल्की हल्की सीटी की आवाज़ आई एम श्योर सुनाई पड़ रही होगी। हमने इसको अभी तक हाई फ्लेम में रखा हुआ है और पहली सीटी के लिए अगर आप देखें तो अंदर प्रेशर बन चुका है और आई एम श्योर कि कुछ एक सेकंड के बाद में पहली सीटी आने वाली होगी। पहली सीटी आने के बाद जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पहली सीटी आने के बाद आप इसकी फ्लेम को कम कर देंगे और उसके बाद में बाकी जो 3 सीटियाँ हैं वो आपको इसको लो फ्लेम में लगवानी है। तो वेट करते हैं पहली सीटी का और उसके बाद फटाफट से 3 सीटियाँ और आपकी दाल रेडी। पहली सीटी आ चुकी है, आप देख रहे हैं कि पहली सीटी ऑलरेडी लग चुकी है और अब हम इसके फ्लेम को कम कर देंगे, इसको
सिमर में कर देंगे, लो कर देंगे। और अब जो 3 सीटियाँ लगनी हैं वो 3 सीटियाँ इस लो फ्लेम में लगेगी, ताकि अंदर जो भी प्रेशर बना है, जो भी भाप अंदर बनी है, उससे अब दाल पकेगी और उसका जो स्वाद आता है आप बिलीव नहीं करेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। हालांकि टेस्ट प्रोसेस में नहीं है, टेस्ट आपके बनाने की जो कला है उसके ऊपर है, आप किस तरीके से बनाते हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन घबराने की बात नहीं, अगर आप पहली बार ट्राई कर रहे हैं, हो सकता है कभी नमक ज़्यादा हो जाए, कभी नमक कम हो जाए, लेकिन जब आप कुछ दिनों तक बनाते रहेंगे तो आपको वो टेस्ट जो आपको चाहिए वो ज़रूर मिल जाएगा। तो ये लग चुकी है हमारी दूसरी सीटी, और अब इसके बाद बचती हैं सिर्फ 2 और सीटियाँ। वो लगने के बाद आप इसको गैस को अपनी बंद कर देंगे। हमारी ये लास्ट सीटी लग चुकी है और अब हमें करना है गैस को बंद, और इसको हम थोड़ी देर के लिए इसी तरीके से रखेंगे जब तक कि नेचुरली की सारी भाप जो अंदर क्रिएट हो चुकी है वो अपने आप से ख़त्म ना हो जाए, अपने आप से सेटल डाउन नहीं हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि आवाज़ इसमें से आनी बिल्कुल ख़त्म सी हो गई है, इसमें अब कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसका ये क्लियरली यही मतलब है कि इसके अंदर की जो भी भाप थी वो ऑलरेडी सेटल डाउन हो चुकी है, और उसके थ्रू जो भी पकना था अंदर, कुछ अगर हल्का फुल्का अगर और पका होगा तो आपकी दाल उससे और पक गई होगी। हमने इसमें कोई भी किसी तरह का कोई भी तड़का नहीं लगाया है, कोई भी ऊपर से कुछ तड़के वाला कोई भी सामान नहीं कराया, क्योंकि वो फिर अपना आप में एक और झंझट है। और जिसको प्लेन सिंपल सादा भोजन खाना है तो उसके लिए तो यार इससे बेस्ट शायद ही कुछ होगी। अब हमें करना ये है कि मोटा मोटा किसी तरह की कोई भी इसमें आप देखने आप नहीं आ रही है, इसका मतलब सब कुछ सेटल हो चुका है। अब हम इसको खोलेंगे और उसके बाद देखेंगे कि हमारी दाल का क्या है हालचाल। तो ये हमने खोल दिया हमारा प्रेशर कुकर, और आप ये देखिए, वाह, बहुत ही प्यारी लग रही है। टमाटर आप उसमें देख पा रहे होंगे, ये देखिए, इसको हल्का सा आपको मिक्स करना है, और ये देखिए परफेक्ट दाल बनी है। दाल अच्छी तरीके से गल चुकी है, टमाटर अच्छी तरीके से गल चुके हैं, इसके अंदर जो आलू हैं वो देखने से ही लग रहा है कि अपना दम तोड़ चुके हैं, अच्छी तरीके से पक चुके हैं। और तो ये रही हमारी दाल जो आप देख सकते हैं, और अब हम इसे सर्व करने के लिए निकाल रहे हैं एक बड़े बाउल में। क्योंकि मैं अक्सर जो भी दाल बनाता हूँ या किसी तरह की कोई भी सब्जी बनाता हूँ, कढ़ी बनाता हूँ, वो नॉर्मली इसी कटोरी के हिसाब से लेता हूँ। क्योंकि अगर आप इस कटोरी में ले रहे हैं तो वो मेरे लिए एक अंदाज़ा हो जाता है कि हाँ मुझे इसके हिसाब से दाल बनानी है। परफेक्ट नाप है, परफेक्ट क्वांटिटी है, परफेक्ट कलर आ रहा है, एंड आई एम श्योर कि इसका टेस्ट भी परफेक्ट होना चाहिए। थोड़ा सा चख के देखना पड़ेगा। तो चलिए आप सबके साथ मैं भी इसे चखता हूँ। नो तामझाम वाली दाल अगर किसी को खानी है तो आई थिंक इससे बेटर कुछ भी नहीं है। सिंपल, हेल्दी, कोई भी ऑयली वगैरह कुछ भी नहीं है, और आपने देखा कितनी जल्दी से बन गई। तो आई एम श्योर कि मेरी इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करेंगे, आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। और इसे बनाने के बाद जैसी भी बने आप ट्राई करें, 2-3 बार करते रहें, और आई एम श्योर कि कुछ दिनों बाद आप इस दाल के एक्सपर्ट हो जाएंगे। आप बहुत अच्छी तरीके से दाल को बना लेंगे। दाल बनाने के बाद में जो भी आपका एक्सपीरियंस हो, मैं चाहूँगा कि आप मेरे चैनल के कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताएं कि कैसा लगा आपको, आपने ट्राई किया, क्या रिज़ल्ट रहा। और भी कुछ अगर शेयर करना चाहें, अगर आप कोई इसमें एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि इसमें अगर हम ये चीज़ मिक्स कर दें तो उससे बहुत ज़्यादा इसकी प्रोसेस लेंदी नहीं होगी, कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इससे
ये एक नया टेस्ट आ सकता है, तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं ट्राई करूँगा कि उस इनपुट के साथ मैं इस दाल को बनाने का ट्राई करूँगा। तो इसी उम्मीद के साथ कि आप इस रेसिपी को ज़रूर से अपने किचन में आप अपने लिए बनाएंगे और अपने दोस्तों के लिए बनाएंगे, अपने अपनी फैमिली के लिए बनाएंगे, और जो भी आपके चाहने वाले हैं उन सब के लिए आप बनाएंगे। तो इसी के साथ आज का वीडियो यही समाप्त करते हैं। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।